Which one? This one or this one for Angrappa? But on my body type, it should look good, no? These are very slender models. और इस पे वो इलास्टिक डालते ना और फिर पेपलम आता है. ये भी बराबर नहीं है. तुमको कुछ भी अच्छा क्यों नहीं लग रहा है? Hi, what's up, you guys? Welcome back to my channel. Welcome back to another outfit from scratch. आज का outfit from scratch बहुत अलग होने वाला है from anything I've ever done before. I have never successfully made an outfit from scratch western मेरे लिए खुद के लिए. मेरे चैनल पे I have done one western outfit from scratch. हमने दो outfits बनाए थे but वो मेरी friend की शादी के लिए for her cocktail party they were and I have never managed to make anything for myself. It's heavy on the lower side and it's like medium on the upper side and I'm really tall. मुझे दुकानों में भी ना barely कपड़े fit आते हैं बराबर से in the fitting I like and even once when I tried to stitch a jumpsuit for myself वो successful हुआ नहीं और वो वीडियो कभी मैं ऑनलाइन पोस्ट ही नहीं कर पाई क्योंकि वो बना ही नहीं अच्छे से. वो पूरा कपड़ा मेरा वेस्ट गया. तो आज मैं वो रिस्क वापस लेने वाली हूँ एंड वी आर मेकिंग वेस्टर्न आउटफिट्स फ्रॉम स्क्रैच फॉर माय हॉलिडे टू स्पेन. आई एम गोइंग टू स्पेन एंड आई एम so excited. मैंने काफी hints यहाँ वहाँ drop किए हैं and अभी तक अगर आप मुझे Instagram पे follow कर रहे हो you have a little bit of the tea and उधर के लिए I want to stitch some outfits खुद से because summer outfits तो मुझे बाहर वैसे भी नहीं मिलते अच्छे style and अच्छी fit के साथ. They mainly just make small and medium like large, extra large, triple XL. ये लोग के लिए कुछ बनाना ही नहीं होता है. ये intro मैं film कर रही हूँ after I have successfully made the outfits so I am confident about this. Okay, मैं guarantee के साथ बोल रही हूँ at the end of the video you're going to absolutely love the outcome of this because it's turned out beautiful. It's turned out so nice and all of them are so unique. Ekdam out of the box designs hai, ekdam out of the box styles hai. There's a mix of both Indian and Western. There's a mix of wearable and fashionable. And maine 5 total outfits banaye hain pura summer ko mind mein rakh ke because this for the first time ever I can tell you ki maine jo outfits banaye hain I'm going to keep rewearing and you know restyling these pieces because lehenge aur anarkali jitne bhi sundar dikhte ho there is a cap on how many times you can wear them. Maximum 3 baar tum shaadi mein usko and then it's just gonna go up in the storage and never come out. But with these outfits, they are super wearable, they are amazing, they are fashionable, they fit beautifully. इस चीज़ की fabric sourcing के लिए मैंने ईद के time पे when I visited Mangaldas market तभी मैंने fabrics pick up कर लिए थे. I saw them and I instantly fell in love. There was so much variety. So I will directly take you and transport you back in time to Mangaldas market before I went ahead and colored my hair red for my Spain holiday and you will see what the fabric shopping looked like. Flashback. कॉटन. हाँ, समर के लिए. बट मैं ऐसे नहीं पहनती हूँ. मुझे घर में पहनने के लिए ये दिखा दो ना ये वाला. कितना रुपए मीटर है ये? So damn inexpensive. Does it look like a bed sheet? Yeah. ये सब बनने के बाद ही कपड़ा है. फूल चलेंगे बट बहुत सारे कलर्स नहीं चाहिए वो फूलों में. लाइक वो हरा वाला अच्छा है. ये पीले वाले में और है जिसमें कम फूल बने होंगे. This looks sort of better. Because in this like a poor set would look better. Better, yeah. This is good to me. I like this one. Yeah. This kurta and this pant. Yeah. और इसको कुर्ते का कितना मीटर लगेगा? ये 2.5. और पैंट में? पैंट तो नॉर्मल पैंट ही ना? हाँ. 2 मीटर. नहीं प्लाजो पैंट. प्लाजो के लिए 2.5. ठीक है 2.5 है ना. कलर इज बेटर ना? Yes. और दिस कलर? दिस फैब्रिक इज सो सॉफ्ट. व्हाट डू यू मेक ऑफ दिस स्कर्ट एंड टॉप? आई कैन डब ऑल्सो इफ यू वांट टू मिस दिस स्कर्ट. इससे क्या बनता है यूजुअली पब्लिक क्या बनता है? एक अंगरखा के लिए चाहिए था मेरे को. वो एक सूट हो गया, ये कप्तान हो गया. सच
Somehow muslin sounds like it's going to be very soft, but it doesn't feel very soft. I can take this as bedsheet and sleep over it after the food I've eaten. This is your dadi kapda pehne se. Haan haan, wo feel se raha. Mujhe angrakha ke liye dikhao, kyunki mix and match to maine le li. One piece jisme acha bana ho, jo ek hi matlab meri height pe acha lage. Oh yeah, wo khana. See this yellow. Hey, lilies. This full. फुल स्लीव नहीं लेती हूँ स्टोरी ऑफ माई लाइफ जो फैब्रिक मेरे को अच्छा लगता है बताओ मुझे 230 में क्या बनेगा टॉप बनेगा खाली फैब्रिक देख बट सिल्क मेरे को नहीं जमता है ये सब रियल है दीदी इसमें गर्मी नहीं लगेगा रियल क्वालिटी में कभी गर्मी नहीं आती आज भी गर्मी है फीलिंग गर्मी है भी ऐसे थोड़ी सोच रहा It looks rich because it has a shine, right? Mm-hmm. Silk. This would look really rich. Yeah. I can hunger up for this. This color is also unique. Unique. I don't have this color. Or should I do wine? Or the blush? What? This green one, right? Yeah, wine. This is modal silk. Modal. 858. This or the yellow? I think green. Green? This color in some... Need lace in any. No, yeah. Just a seamless part. If you want this color, take it in some other print. This is hunger up for the green. I have sat comfortably. Do not plan to get up. Pants and top, no? Mm-hmm. This we could have stitched for Meghna. Mm-hmm. Yes. What can I make of this? Kurti only. One day later. देखो ये सबसे महंगा और सबसे सुंदर वाला है क्वाड सेट ही चाहिए मेरे को एक्चुअली ये बनेगा तुमसे फॉल भी ऐसा चाहिए कलेक्शन भी आना चाहिए स्लिट भी आना चाहिए हो जाएगा पक्का ना गेटअप ऐसे ही आना चाहिए गेटअप ऐसे आएगा जब पैर आप बाहर निकालोगे तो ऐसा लुक दिखेगा नहीं पूरे स्ट्रेट दिखेगा हाँ आपने ये साड़ी ये जैसा प्लेट मारा हुआ है देख रहे हो दो ही तीन प्लेट मारा हुआ है तो हल्का चून है हाँ चून है ऐसा लिखना चाहिए किसे गार्ट बांधा हो नॉट डिटेलिंग क्वाड सेट नहीं करने का है जैसे पैंट और टॉप मैं पैंट टॉप की सबसे लेती काफी मटेरियल है ये ऐसी फ्लेयर पैंट और यहाँ पे जिप नहीं बटन तो लॉन्ग टॉप और पैंट फ्लेयर वाले क्वाड सेट या तो वो ड्रेस भी चलेगा जो तुम बोलो अच्छा लगेगा वो ड्रेस का मेरे को खाली तुम एग्जीक्यूट कर पाओगे तो मेरे पास काफी फैब्रिक है सर मेरे को हर एक चीज में अलग डिजाइन चाहिए तुम अभी वो सब देखो वी गॉट ऑल ऑफ दीज फैब्रिक्स गाइज फ्रॉम बॉम्बे ब्यूटी प्रिंट्स तो आई बॉट अ मिक्स ऑफ सम इंडियन लुकिंग एंड सम वेस्टर्न लुकिंग टू ऑफ माई फेवरेट वन आर दिस न्यूज पेपर प्रिंट एंड दिस ये मोडाल सिल्क है ये भी मोडाल सिल्क है फॉर योर सेल्फ फॉर मी आई एम मेकिंग फॉर स्पेन यू वांट मी टू गिव यू सजेशंस फॉर यू ऑफ माई सेल्फ इफ आई एम मेकिंग फॉर मी देन यू विल गिव सजेशंस फॉर मी नो यू आर लाइकिंग एनी मटेरियल यू कैन मेक फॉर यू इफ यू वांट बट आई डिडंट ब्रिंग अकॉर्डिंग टू योर मार्क इफ यू वांट आई कैन टेल ऋषभ हिल सेंड आई एम प्लानिंग टू मेक 5 समर आउटफिट्स फ्रॉम दीज 6 एक्चुअली 6 ये ड्रेस This dress or I'll make a quad set like a quad set बैठेगा ना बराबर shirt button वाली shirt और pant so then the dress will look better no easy breezy yeah but quad set like for events and all also becomes convenient ना that dress won't be convenient ना to wear for an event yeah यहाँ पे draping बता रहे हो draping आपको दिखा देता हूँ dress के लिए तुम बोल रहे हो इसको इधर पकड़ूंगा यहाँ से दूसरा जो है यहाँ से ये plate डाला हुआ है ठीक है roughly बता देता हूँ roughly मुझे dummy पे set करना पड़ेगा Seema, he's saying like this down. यहाँ से कट करके निकल And then this slit will be there down. जब पैर बाहर निकालोगे यहाँ से तो ये खुलेगा इस बार. I think quad set ही बनाती हूँ हाँ. But मेरे को ना ऐसा चाहिए कि ये लंबाई में गिरे सर. ये तुम horizontally ले रहे हो ये मेरे को. ये इसमें ऐसा ही गिरेगा. और pant जो set बनाओगे ये जो है ऐसे में बनेगा ठीक है हाँ मेरे को ऐसा गिराने का है करेक्ट तो पैंट ऐसा काटना मतलब ये लंबाई में हाँ शॉर्ट भी वैसे ही कटेगा बराबर बट बैगी फिट आना चाहिए लूज फिट आना चाहिए तुम ये ऐसा पैंट बोल रहे हो लूज लूज फिट बट फिर आई लुक वेरी थिक नो माँ बिकॉज आई एम ऑलरेडी लोअर बॉडी हैवी बट इवन इफ यू टेक अच्छा दिखेगा अच्छा दिखेगा अच्छा दिखेगा
ठीक है देन शर्ट ऐसी ही में कुछ है। सेट कॉलर है इसमें, ठीक है कॉलर है और बटन है और डीप ऐसा फर्स्ट मतलब बटन तो तुम दे सकते हो मेरे को जितना बंद करने का। ठीक है हाँ ठीक है तो ये हो गया एक स्टाइल। दिस इज मोडाल सिल्क इन ग्रीन। तो ये वाले में वी आर मेकिंग अ क्वाड सेट लाइक दिस। शर्ट तुम लूज दोगे कि टाइट दोगे? इसमें थोड़ा फिट पहनेगा बट फिट क्या रहता है, बॉडी शेप दिखेगा बस। सामने डॉट आता है, बैक में भी डॉट आता है। बॉडी का शेप तो दिखना है, मतलब ये देखो एकदम लूज नहीं है इसका। यही लुक दिखेगा जो आपको दिख रहा है बॉडी। ऐसी लुक पैंट पे तुम क्या जिप दोगे ना? सामने जिप दे दो। शर्ट और पैंट पॉकेट चाहिए इसमें? हाँ पॉकेट सब में चाहिए। हाँ अभी सिलाने का वही यूज होता है। मोडाल कॉटन है ना ये? हाँ। इसका मेरे को वैसा तो ऐसा ड्रेस बनाओ जैसे तुम बोल रहे चून वाला, वो जो प्लीट वाला ड्रेस बताया ना, बट शॉर्ट और वर्जन ऑफ दैट। ऊपर से ऐसा बैगी लुक, वी कट और नीचे, बट ऑन माय बॉडी टाइप इट शुड लुक गुड नो। दीज आर वेरी स्लेंडर मॉडल्स सो ऑन देम अ बैगी फिट नो। आई कैन नॉट टेक एवरीथिंग बैगी। कपड़ा का मैंने कफ्तान के हिसाब से लाई थी एक्चुअली, शॉर्ट कफ्तान, बट जो भी है शॉर्ट सिलाने का। शॉर्ट सिलाना सही है लेकिन आना चाहिए ना ये जो है ड्रेपिंग भर का ही कपड़ा है। प्लीट डाल देंगे, वो डाल देंगे, क्या आएगा तुम बोलो फिर? ये वाला बोल रहे हो ना, इसमें का शॉर्ट बनाना है ना? हाँ तो नहीं बैठेगा ना इसमें। या फिर स्कर्ट, सिर्फ स्कर्ट गैदरिंग वाला करके यहाँ तक। गैदरिंग वाला नहीं, याद है तुमने एक बार फिटिंग किए थे मेरी एक ब्लैक वाली स्कर्ट की, ये टाइट किए थे ना तुमने मेरा वैसा स्कर्ट और क्रॉप टॉप। लेंथ छोटा आएगा, पूरा फुल लेंथ नहीं मिलेगा स्कर्ट का। हाँ। बट टॉप मिलेगा ऐसा ब्रालेट टॉप? ब्रालेट टॉप तो बन जाएगा, लेंथ मुझे डाउट है। हाँ ठीक है लेंथ शॉर्ट चलेगी मेरे को। ये वाले टॉप का मटेरियल क्रोशे कपड़ा है कॉटन का, ये सॉफ्ट कॉटन है तो इसमें कोई दिक्कत नहीं। ये आएगा ये फिट रेसर बैक वाला? फिटिंग आपके ऊपर है जितना लूज टाइट करोगे, दिखेगा भी अच्छा। बट तुम पैडिंग लगाओगे? पैडिंग में लगा के बनाऊंगा ट्रेसेसलेट बॉडी। ओके और नीचे उसके कोई ब्लैक पट्टा लेने का अलग, कॉन्ट्रास्ट डालने के लिए चेस्ट पे वही लोगे, उसका ही बोनिंग दोगे। ये ना ऐसा नहीं चाहिए, ऐसा ये ऐसा चाहिए देखो, ये पूरा सेल्फी हो जाएगा देखो आपको ये। हाँ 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 वैसा चाहिए बराबर। यहाँ पे पैड डालने के लिए काटा जी जाएगा। ओके ठीक है, क्योंकि बॉडी का डॉट निकलना चाहिए यहाँ से। उसके बाद यहीं से जो रहेगा ये कैसा टाइप निकालूंगा ये, ठीक है ये टाइप, ये जो है बैग में आपको बांधना है, यहाँ से टाइप निकलेगा ये जो ऊपर बांधना है, ठीक है परफेक्ट। यस मैं क्या बोल रहा हूँ, ये प्रॉपर आपको सिर्फ बांधने वाली चीजें हैं। नहीं ये पीछे मेरे को बकल चाहिए ब्रा का बकल के जैसा, और ये पीछे बांधने, ये बांधने वाला क्यों प्रॉपर फिट आएगा आपको बांधने से? नहीं नहीं बकल लगा बहुत बांधना बांधना हो जाएगा, फनी दिखेगा पीछे से। दोनों हो गया ना? यस ऐसा फिट दो कोड में टॉप को, ये ओवरलैपिंग है बॉडी। हाँ रैप टॉप जैसा है बट उन्होंने सिला दिया है और नीचे इलास्टिक मार के। यस तो यहीं पे बॉडी कट है ये, बट ये लुक मेरे पे ज्यादा अच्छा दिखेगा वैसा लूज लूज से बेटर है। क्या करूँ साइड बनाओ ये बनाओ? हाँ ये बनाओ ये बनाओ। इसके पैंट के लिए मैं तुमको माप भेजती हूँ जारा वाला, बट ये बनाओ। बट इसकी स्लीव्स पे तुम ऐसा देना चाहते हो बेल के लूज छोड़ोगे? बेल मतलब यहाँ पे इलास्टिक ऊपर थोड़ा बेल, ठीक है। ये येल्लो का मेरे को ऐसी कुर्ती चाहिए एग्जैक्ट, इसका जो फिट है वो मेरे को इसमें चाहिए। ये चंदेरी सिल्क भी बहुत महंगा है, बहुत अच्छा है, प्लीज अच्छी फिट देना। शुड मेक अ शॉर्ट कुर्ती ना इन दिस? घर में घर में पहनने के लिए दिस वन इज नाइस ना? नाइस इट इज, बट यू हैव टू पुट लाइनिंग एंड इट वोंट बी हैंड वॉश, ये हमेशा ड्राई क्लीनिंग करना पड़ेगा। क्यों? बिकॉज चंदेरी सिल्क है ना ये, खराब हो जाएगा। इतना महंगा हो के भी खराब हो जाता है? बट शॉर्ट कुर्ती ओनली विल लुक गुड, नथिंग वेस्टर्न इन दिस फॉर स्पेन। वेस्टर्न वोंट लुक नाइस बिकॉज़ आई वेयर इंडियन मोर ऑन अ डेली बेसिस ना, सब वेस्टर्न बना लूंगी तो पहनने में नहीं आएंगे। पहनने में नहीं आते वो, या जो ड्रेसेस पड़े वो हर ओकेजन के लिए फिर तो ले ही लेती हूं मैं। नहीं नहीं मुझे घर में पहनने के हिसाब से मैंने एक्चुअली ये शॉपिंग की थी, सिर्फ वो न्यूज़पेपर प्रिंट एंड दैट सिल्क इज। ये क्या चीज है? ये ग्रीन वाले का ना, जितना आपका ये है इतना ही रखो। नहीं नहीं रहोगे इतना लंबा रखोगे? हाँ इतना ही मान के चलो। नहीं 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 बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल भी नहीं, थोड़ा नहीं बिल्कुल भी नहीं, इतना ही 30 inches कर देते हैं, ठीक है 1 inch ऊपर ही जाएगा देखो आप। हाँ। कपड़ा बचेगा नहीं, तुमको लगता है शॉर्ट कुर्ती में वेस्ट होएगा बहुत? तो क्या और बना, 2.5 लाई थी मैं, ये मैं बहुत पहनती हूँ, तो ऐसा ही कुछ बनाने का जैसे मैं ज्यादा पहनूं। इसका थोड़ा ऐसा फिट है ए लाइन जैसा और साइड से कट है 30 inches ये है। ठीक है इतना कपड़ा की लंबाई रखा है बराबर 30 inches ये आ रहा है, स्लीव्स भी निकालना है, कपड़ा बचेगा कहाँ? नहीं बचेगा ना,
ठीक है परफेक्ट, फिर यही बना। ये वर्क भी आना चाहिए ना स्लीव में, तो दो वर्क भी आना चाहिए था ना। लाइनिंग डालूंगा, कॉटन लाइनिंग डालता हूँ, बटर क्रीम डालूंगा। हाँ हाँ, घर में पहनने के हिसाब से। इसमें रेगुलर मेरे को कफ्तान टाइप कुर्ता और ये पैंट। कफ्तान जो है डोरी से टाइट रहेगा। हाँ, ये देखो कैसा ये लाइन का उसने गले पे ली है। 30 इंच ही लंबाई बनेगा, ठीक है। हाँ, उसकी लंबाई 30 इंच ही लंबाई है। बट इसका भी ऐसा लाइन लेके ऐसा गले पे लेस लगाओ और कफ्तान पे एंड लगाओ तो थोड़ा ऐसा लगे कि एक जोड़ी है वो। ठीक है, मुझे जरा ये कपड़े के साथ इसका पिक्चर भेज दूंगा। हाँ ठीक है, सेम कपड़ा है लिटरली। व्हाट वर यू शोइंग, शो मी दैट। सी दिस नो, ऐसा सिलाना है वरना हाफ इसका और हाफ इसका सब बांधने का। क्यों? लुक आएगा नहीं, कपड़ा कम पड़ जाएगा उसमें। ओके ठीक है, ऐसी सिला फिर। इसमें मेरे को ऐसा सिलाने का पेपलम टॉप। पेपलम टॉप भी बनाना है तो लेस लगेगी। तुम पहले ढांचा काटो, लगेगी तो मैं ऐड करूंगी, वरना मुझे ये टाइट फिट और इधर से लूज टॉप है, सिर्फ टॉप है, नीचे जीन्स पहनूंगी। तो सब लूज फिटिंग का है, बॉडी फिट बिल्कुल मत बोलना। नहीं नहीं, ये बॉडी फिट चाहिए मेरे को ये वाला। या तो फिर तुम इसको ऐसा बनाओ, दो इधर ऐसा ऐसा, और इस पे वो इलास्टिक डालते ना और फिर पेपलम आता है ऐसा, बट टॉप यहाँ पे इलास्टिक दिया हुआ है। यस, और यहाँ पे इलास्टिक दिया हुआ, ठीक है, ये इतना बॉडी का। हाँ इतना, हाँ बराबर, उतना इलास्टिक दो और फिर इधर पेपलम में काटो, लाइक टॉप में काटो इंस्टेड ऑफ स्कर्ट। ड्रेस नहीं बनेगा ना, उतना कपड़ा नहीं है ना। ऐसी स्लीवलेस दो मेरे को पतला, बट ये स्लीव देखो किधर आती है, तुम्हारी स्लीवलेस की स्लीव इधर आती है। Several days later. The day has come. Oh yeah, nice. ये बहुत बड़ा हुआ है आई थिंक। नहीं ये पोश कप साइज तुम बहुत बड़ी डाल रही हो। रोको मैं चाय का। मस्त है ये। मालूम है वो, मुझे लगा उतना अक्कल लगा लोगे तुम। अरे ये पैंट के लिए तुमको ये नहीं दी थी मैंने, तुमको ये पैंट इसकी फिटिंग के लिए दी थी, बट जारा की पैंट तो स्ट्रेचेबल मटेरियल की भी आती है, तुम मांगे तो मैं दी। स्ट्रेचेबल में ही आता ना सारा। हाँ मतलब मेरे पास है नहीं, आती भी होगी ऐसी वाली, बट मेरे पास नहीं है। पहनो पहले फिटिंग। हाँ ठीक है चलो, ये वाला पहले दिखाओ, ये मेरा फेवरेट है। दिस इज द फर्स्ट वन, इट्स रियली रियली क्यूट, बट आई थिंक ही कैन टाइटन इट थोड़ा सा बिकॉज इलास्टिक भी है, एंड आई थिंक थोड़ा सा अगर सिंच कर सकते हैं देन वी कैन, बिकॉज स्लीव्स पे भी आई डोंट वांट द baggy feel, I want the cinched feel, but the fit is looking really good. मुझे पैंट की फिट सबसे अच्छी लगी, because very rarely, you know, when I buy ready-made, तो मुझे western pant fit ही नहीं आती है, because I have really thick thighs, like a 44 over here, and I'm a 36 here. But the length has come beautiful. Really, really like this. ये material बहुत अच्छा feel भी कर रहा है skin पे. Good one. What do you think, mother? Neck का उसने. Neck. ये मेरे को खाली ये थोड़ा टाइट चाहिए, बट ये क्यों नहीं बैठ रहा है ये ऐसा, हल्का सा नहीं थोड़ा और बस बहुत हो जाएगा। नहीं जस्ट लग रहा है तुमको ये, इस पेंट में पहनने के लिए ली हूँ मैंने। अच्छा वहाँ नाइट में पहनेगी मप्पा, जस्ट शश आउट। सर कुछ भी बता दे। ये भी टाइट करो तुम, ये इसमें कपड़ा अच्छा था। हाँ ये कपड़ा अच्छा था इसलिए मेरे को फेवरेट है। क्या है ना कपड़ा बहुत कम, इसमें कम पड़ा तुमको, अम्ब्रेला पूरा घेरा देना चाहिए। तो मैं पहले सोच के नहीं लाई थी ना कि मेरे को क्या बनाने का है, मैं सिर्फ लाई थी, बट फिर भी बना लिया ना, वेरी गुड गुड जॉब। हाँ ये पहनती हूँ पहले ये इशू। मेरा क्या है? What you're doing? Outfit number two is my favorite, the chanderi silk short kurti. And it's so cute. मैं बराबर इसी के माप का फैब्रिक लेगी, यही विजुअलाइज करके। I think a little he has to tight everything, but इसमें instead of like tightening it on the side, I'll get like tucks पीछे, so that it pulls बीच में से। This fabric is really really good. हाँ, ये फैब्रिक मैंने थोड़ा ज़्यादा महंगा लिया, पर अच्छा है। इसमें I have taken a short neck. You can open it if you want a little casual vibe. Mommies. Yes.
ये भी बराबर नहीं है तुमको कुछ भी अच्छा क्यों नहीं लग रहा है पहनने वाली है क्या ये कॉर्ड नहीं है ये तो घर में पहनने बाहर जाने के लिए कुर्ती नहीं और उसने बराबर नहीं सिलाया है दिस शुड बी स्टिल मोर लूज ये बराबर नहीं है यार अजय ये देखिए कैसा है ये कुछ मतलब ही नहीं है ना ये क्या है कुर्ता जो दिए थे सेम बोले नहीं बट वो मैं पहनती हूँ वो कपड़ा सॉफ्ट है कपड़ा ठीक है मैं बोला था इस चीज लेके जाते हुए ये देखो ना ये कैसा खड़ा है ये नहीं बराबर है या तो इसको फिर तुम और सॉफ्ट लाइनिंग भी डाला हूँ दोनों के बाद और सॉफ्ट हो जाएगा दैट इज लूज बट इट फॉल्स वेल ऑन माई बॉडी दिस वन आई नीड टक्स आई नीड द फिटिंग ऑन दिस शॉर्ट कुर्ती इसको तुम टक्स दो और कुछ लग रहा है तुमको इसमें लूज के अलावा लूज है उसके लिए मन पे दिमाग नहीं सामने से शेप नहीं बैठ रहा तुमने पकड़ा है पीछे हाँ फिर भी ये देखो ये झोल आ रहा है ना इधर झोल हाँ तो ये टक्स जब मारेंगे यहाँ से पूरा पर तुमने पकड़ा है ना टक्स मारने से मैं तो यहीं पे पकड़ा हूँ अच्छा तो ये टाइट नहीं होना चाहिए एकदम मेरे को ऐसे अंडरआर्म्स में कुछ इश्यू नहीं लग रहा दिस आई एम नॉट अ फैन ऑफ हाउ ही इज गिवन दिस पोर्शन इजंट इट सपोज टू हैव मोर ऑफ दिस रिंकली रिंकली स्टफ ये ठीक है ये बराबर बैठा है दिस इज ऑल्सो नॉट लाइक इन लाइन स्टिच्ड एक लाइन में नहीं सिलाया है इसको इसका फिटिंग इज नॉट राइट मम्मी को तो कुछ भी नहीं अच्छा लग रहा है बट आई डिडंट लाइक दिस दैट मच अजर ये वाला मेरे को भी नहीं जमा इसमें और चून आनी चाहिए ये देखो कितना एक एक मीटर का पूरा बॉडी बना है देखो ये और चून आने के लिए तुम क्या करोगे इलास्टिक टाइट करोगे टाइट करेंगे तो डिस्कम्फर्ट होगा पीछे से ना आगे ले लेना थोड़ा सा कपड़ा हाँ इलास्टिक को खींच दूंगा पीछे से आगे हाँ क्योंकि इससे टाइट करोगे तो मेरे को बैठने उठने बैठने में This one is my favorite so far. It was a risky design, but it actually turned out really good. Only thing he needs to cinch up is this. पीछे से हमने डोरी लिया है. The fit is coming good of the neck area because of that. He's given cups and there's buckle also. Skirt भी मुझे below नहीं चाहिए थी. बिना a lot of flare. I want pocket in the skirt so that it makes me functional on my vacation. इसमें ये side में तुमको वो करना पड़ेगा. बाकी fit बराबर है. हाँ. यहाँ से और इस side भी आ रहा होगा. हाँ दोनों से. यस बाकी परफेक्ट है यस नेक बराबर है मेरे को इसमें पॉकेट चाहिए यार अजर तुमको मैंने बोली थी सिला नहीं होना चाहिए हमारे पास बट इसमें पॉकेट को क्या है सिर्फ काटो और लाइनिंग से पॉकेट डालो ना अंदर हाँ अंदर की ओर दिस इज लुकिंग डैम नाइस है ये मस्त लग रहा है यस यस इसकी फिटिंग आ जाएगी फिर परफेक्ट की है बकल लेके बाकी पीछे भी मस्त है खाली इसमें मेरे को पॉकेट दे दो स्कर्ट भी अच्छी है लेंथ भी अच्छा है फिटिंग भी सही है मेरे को दोनों साइड पॉकेट मिलेगी क्या कि एक ही साइड एक ही साइड जिप रहेगा ना ठीक है इधर जिप है इधर जिप है नहीं जिप की साइड ही लगा दो कैसे लगाओगे जिप की साइड का ना पल्ला दोनों अलग अलग है मैम यहाँ पे क्या है ना ये अस्तर अलग है वो मेन पीस अलग है क्योंकि घेरा नहीं तो फंस जाएगा ही जो भी बिना फिटिंग खराब किए पॉकेट देना दिस इज गिविंग मी पवित्र रिश्ता वाइब्स दैट आर या अंकित यूज्ड टू वेयर एज ए नाइट सूट अगर ये फुल लेंथ होता तो लाइक दिस बट दिस इज लाइक अ काफ्तान फिट ये मेरे को ऐसी चाहिए घर में पहनने वर्क फ्रॉम होम वाइब्स बट द पैंट इज टाइट फॉर मी मुझे बकल नहीं लगा है तो पैंट की फिटिंग आई डोंट नो हाउ ही डिडंट गेट इट राइट विद दिस वन ऑल्सो ये वाली मुझे लंबी नहीं चाहिए थोड़ी शॉर्ट लाइक अ ट्राउजर लेंथ इज लुकिंग नाइस इट्स कॉम्प्लीमेंटिंग द टॉप बिकॉज़ टॉप इज आल्सो लॉन्ग तुम क्या बोली तुमको सिर्फ यही फिटिंग अच्छी लगी उसकी पैंट नहीं हो रही बक्कल नहीं लगा कितना टाइट है काफी टाइट है मेरे को ये घर में पहनने के हिसाब से चाहिए थी पैंट इलास्टिक वाली नाड़ी वाली बनानी चाहिए थी इसकी हाँ साउंड इफेक्ट से नहीं लगा पैंट लूज करो और अगर नाड़ा दे सकते हो तो चलेगा मेरे को ऐसी पैंट हाँ ठीक है ओके ऑलरेडी गाइस दिस इज द वेरी फर्स्ट आउटफिट सो कंफर्टेबल एंड सो प्रिटी ये फैब्रिक भी थोड़ा ऑन द एक्सपेंसिव साइड था दिस आई पेड 850 रुपीस पर मीटर व्हिच इज लाइक अ भरा हुआ फैब्रिक फॉर अ लहंगा आल्सो आई पे दैट मच बट दैट्स बिकॉज़ दिस इज मोडाल सिल्क एंड इट्स रियली प्रीमियम क्वालिटी फील भी करोगे तो इट्स वेरी वेरी प्रिटी द कलर्स नाइस ये ऐसा है यू नो कितना भी धो लो ये कभी पुराना नहीं दिखेगा इट्स ऑलवेज गोइंग टू बी इन स्टाइल प्लस द प्रिंट आल्सो आई हैव चोजन लाइक इट्स अ शेवरॉन प्रिंट ये अगेन इट्स वेरी एवरग्रीन सॉर्ट ऑफ अ प्रिंट यू नो आई लव एब्सोल्युटली लव्ड हाउ दिस टर्न्ड आउट बिकॉज क्वाड सेट्स मैं कभी भी खरीद नहीं पाती हूँ आई एम अ पेयर शेप्ड बॉडी तो ऊपर आई एम अ मीडियम एंड नीचे आई एम एन एक्स्ट्रा लार्ज तो क्वाड सेट्स कभी भी मुझे फिट नहीं होता अगर मैं लार्ज लेती हूँ तो दोनों ही जगह लूज और टाइट हो जाते हैं इफ आई टेक मीडियम द पैंट्स नेवर क्लाइंब इफ आई टेक एक्सेल द टॉप इज टू लूज सो क्वाड सेट्स हैव नेवर बीन मेड फॉर मी यू नो इन द शॉप सो आई हैड टू कस्टम मेक इट एंड फाइनली फिट्स सो वेल स्पेशली द पैंट
पैंट के लिए तो मैंने मतलब अजहर को एक्स्ट्रा पैसे दे देना है, इतना अच्छे से उसने फिटिंग दिया है पैंट की। दिस पैंट आई कैन वेयर विद अ सैटिन व्हाइट शर्ट, सैटिन ग्रीन शर्ट, आई ऑलरेडी हैव दीस टू, दैट्स व्हाई आई एम नेमिंग देम। आई कैन वेयर इट विद अ रेसर बैक क्रॉप टॉप बिकॉज इट्स हाई वेस्टेड, बहुत ही कंफर्टेबल है, लाइक आई कैन मूव, आई कैन डांस, आई कैन, आई एम वेरी हैप्पी विद दिस कॉर्सेट। तो इसका कपड़ा मुझे 850 × 5 मीटर लगा, मेरी हाइट के हिसाब से मुझे 5 मीटर लगता ही है। एंड दिस केम आउट टू बी 4600 समथिंग फॉर द फैब्रिक एंड 1500 फॉर द स्टिचिंग, सो ओवरऑल मेरा 6000 में क्वाड सेट बना है। आई नो जारा की भी प्राइसिंग, ये अभी जारा की प्राइसिंग से तो कंपेयर करो ही मत बिकॉज जारा इज गॉन लाइक थ्रू द रूफ एंड द फैब्रिक दैट आई हैव स्टिच्ड आई नो इट्स गोइंग टू लास्ट एज अपोज्ड टू द फास्ट फैशन फैब्रिक, सो दिस इज सुपर सस्टेनेबल एंड इट्स कस्टम फिट, सो 6000 इज फुल वसूल बिकॉज ये मैं मेरे लहंगो से 100 times ज्यादा पहनने वाली हूँ, तो ये तो मुझे ज्यादा पैसा वसूल लग रहा है, इसलिए मैं और भी ज्यादा खुश हूँ। लेट्स मूव ऑन टू आउटफिट नंबर टू। आउटफिट नंबर टू इज ऑल्सो अ क्वाड सेट, वी आर कॉलिंग दिस द पवित्र रिश्ता क्वाड सेट बिकॉज दिस कफ्तान स्टाइल रिमाइंड्स मी ऑफ पवित्र रिश्ता, मैं उन्होंने नाइट सूट पहना था ना ऐसा। इंटेंशन बिहाइंड मेकिंग दिस क्वाड सेट वॉज just to be comfortable for a work from home environment because I work from my house, I still need to look presentable and be comfortable at the same time because we don't have a set formal spend ke aane wala work aesthetic. This is comfy, it's cozy, it's nice to attend meetings in and it's also very very pretty. Isko bhi aap detach karke alag alag pehen sakte ho. If you're comfortable wearing this kaftan just as a dress, you can go for it. I wouldn't wear itna short dress, so I would always wear it as a quad set. But pants, the pants are very very styleable because ye pants aise pinstripe fabric mein hai, so pinstripes goes with everything. Print on print bhi kar sakte ho uske sath, you can wear it with a basic top, you can wear a white cotton top, just so many things you can do. Isme pant mein he's not put astar, he's not put a lining, so it's even more lightweight than the previous pant. That pant has a lining because wo silk hai na, to silk ka feel aapki skin pe acha nahi lagta, but this is modal cotton, this is that chikankari kurti, lakhnaui kurti wala cotton, very soft. Ye to mujhe bahut sasti padi, 250 rupees per meter, I think this was 350-250 roughly around that. And iska I took upper 2 meters, niche also I took 2 meters, 2 and 2, yeah 4 meters overall of 350 rupees. How much is that? So this is 1400 rupees fabric and 1500 rupees stitching, so overall it is 3000 rupees, and I think it is very very worth it because I'm going to get a lot of use out of it. Kaftan style ka mere paas aaj tak kuch bhi nahi tha, so I think it's a great addition to my wardrobe also. And dono bhi quad set mein agar aap dekhoge, I have gone for a more structured top. Even though kaftan is supposed to be loose looking, my midriff and my chest gets a structure with the dori and it still gives that loose back silhouette. It's a best of both worlds kind of thing. Moving on to outfit number 3. My third outfit is this chanderi silk short kurti, aur ye bahut hi pyari bani hai. Everybody fell in love with this because of how rich it looks. Chanderi silk is a very pure fabric aur ye dekhte ke sath, you know, the shopkeeper was sort of selling it to me. I was not sure ki mujhe lena hai. Shayad hi aap ye camera mein dhoop mein dekh sakte ho, but maybe you can see the detail over here that it's very shiny sequins, at the same time it's got a white and yellow ombre. Bahut hi pure kapda hai. अभी करंटली द फिट इज वेरी स्ट्रक्चर्ड ऑन माई बॉडी, बट मेरे टेलर ने बोला कि अगर इस कपड़े को धो देन इट बिकम्स सॉफ्टर एंड इन साइड ही इज गिवन अ मल कॉटन का लाइनिंग, तो एकदम सॉफ्ट हो जाएगा धोने के बाद एंड देन इट विल फॉल बेटर ऑन माई बॉडी. आई वेंट फॉर अ शॉर्ट कुर्ती वाइब इन दिस बिकॉज लॉन्ग कुर्तीज आर वेरी प्रिटी, ऑफकोर्स आई लव, यू ऑल नो मैं कितना लखनऊी कुर्ती पहनती हूँ, बट शॉर्ट कुर्ती ऑल्सो हैज इट्स ओन एसेंस, स्पेशली रिप्ड जीन्स के साथ थोड़ा मॉडर्न चिल यंगर लुकिंग वाइब इज इन द शॉर्ट कुर्ती, यू नो, सो आई एब्सोल्युटली लव इट, रिमाइंड्स मी ऑफ माई स्कूल days. Yellow is my happy color. I absolutely love me in yellow. Dono quad sets mein definitely Spain leke ja rahi hu, but ye bhi I can take to add a little bit of Indian touch. Why not? It looks so pretty with the ripped jeans. Now that I'm looking at myself in the mirror, I'm more convinced to travel with this one also. Is pe unhone neck pe, he's given a very modest neckline and then he's given hooks. So if I want to just keep a casual vibe, I can keep it open. But I'm liking the closed look because the neck is short, it's not a deep neck. ये कपड़ा बिकॉज इट्स चंदेरी सिल्क, इट्स प्योर, तो मुझे 850 रुपीज पर मीटर के हिसाब से पड़ा. आई टुक 2 meters फॉर माई शॉर्ट कुर्ती एंड आई पेड 1000 रुपीज फॉर स्टिचिंग इट, सो इट वॉज ओवरऑल 2700. इट माइट सीम एक्सपेंसिव फॉर अ शॉर्ट कुर्ती, बट ट्रस्ट मी इट इज वेरी प्रीमियम एंड रिच लुकिंग. इफ यू सी मी इन पर्सन, यू वुड आस्क मी वेयर आई बॉट दिस, यू नो इट्स दैट
piece. Another very cute piece, or ye bhi idea I got for work from home. Your friends ko milne ja rahe, mostly not really work from home. This is like, you can't go wrong with it. It's a peplum, mul cotton, soft kapda. Aur jaise ye kapda maine aur Dikshita ne dekhe na, we both looked at each other and we were like, vaisa banana. And we both like, it just, you see the fabric and you know what you want to make out of it. That was the reaction we gave each other. And we were like, yeah, we understood the memo. And even my tailor understood the memo. It would be the least favorite, I would say, amongst all, agar aap grandiosity wise dekhoge. But there is nothing to not like about this one, you know. Jo elastic my tailor has used is also really soft. So it's not poking me on the chest area. It's not poking me around my midriff. It's giving the structure to my body. It's cute. It's not cropped. I don't want anything cropped. Niche niche jaane ke liye, I don't like to wear crop top. I want to wear low rise jeans and let my stomach breathe. So this is that sort of a top, you know. It's just super cute. The pink is also very summery. Isko bhi dekh ke I'm like, ye main Spain mein pehen sakti hu. Achhi dikhungi, pehnungi. To matlab abhi bhi achhi dikh rahi hu. The only thing that I think my tailor should have done a little more is, mujhe zyada ruffles chahiye the idhar, so he should have put a little more fabric to give that gathering to be more. But the only complaint he had with that was ki fabric kam pada, and that is my tailor's complaint all the time with my clothes. I don't know if it's a perpetual thing ki sachi mein usko fabric kam pada, because maine iske liye liya tha 2 meters and I made it sleeveless, so I don't think usko kam padna chahiye tha. But irrespective, it looks good and it's casual. Isme unhone astar bhi nahi dala hai, to ekdam lightweight sa kapda, very free flowing. This is pure mul cotton, so it was 350 rupees per meter. I took 2 meters of cloth and I gave rupees 500 for stitching this. 1200 rupees for this top. Little on the pricier side, I think, because kafi light sa kapda hai, but it's pure and breathable and I'm gonna wear it more. For sure. H&M वगैरह के कपड़े जैसा फट नहीं जाएंगे, you know what I mean? The very final outfit is this cute wrapped in a newspaper feel. ये fabric देखने के बाद I was like, wow, this is so cool. When I bought it, I was like, कुछ तो बनाना पड़ेगा. उसके बाद I didn't know कि क्या बनाऊँ. And I'm so glad I went for this. I'm so happy with how it turned out. The neckline looks stunning. I love deep necklines and the fit of this is gorgeous. Fit बहुत अच्छी आई है. Starting में मुझे थोड़ा सा दिक्कत हो रहा था in the sides. The best thing is that इसमें ब्रा के जैसा यू गेट लाइक अ बकल, लाइक अ सारी ब्लाउज, सो यू कैन जस्ट बकल इट इन प्लेस. तो नीचे से यू आर सिक्योर एंड देन ऊपर यू कैन कीप टाइटनिंग द डोरी एज मच एज यू वांट, सो यू कैन पुल इट अप जितना आपको चाहिए. बट आई हैव केप्ट द कट रियली डीप, लाइक पूरा पट्टे तक कट. आई लाइक टू वेयर अ वेरी फ्लैचिंग नेकलाइन, सो आई रियली लाइक हाउ दिस वन टर्नड आउट. प्लस द न्यूज़पेपर प्रिंट जस्ट एड्स, यू नो, होल ड्रामा ऑफ द आउटफिट, मेक्स इट लुक वेरी यूनिक, यू नो. ऐसा कुछ मैंने कोई भी लेबल में, कोई भी ब्रांड में, कोई भी मार्केट में नहीं देखा है. Quad set which is like a bralette and a skirt or with a newspaper print, and I get a pocket, you guys. I got a pocket because I custom made this. Mujhe actually sab outfit mein pocket chahiye the, which Azhar very conveniently forgot. Pants mein abhi agar main pocket dalwati to puri shape bigad jati, jo mujhe nahi karna tha. But skirt mein he had room to play with the lining, so he could add a pocket later. That's what he did. Should I tell you what the best part of making this outfit from scratch was? That in this top I could add pads, and if you wear tops like this, you know ke aise tops mein bra pehna bahut mushkil ho jata hai, cause it's backless, and if you wear nipple tapes it just doesn't hold up your boobs like you want it to. It doesn't look really nice and firm, you don't like it, you know. You kind of like feel like you'll give a sneak peek or something. Isme even if I bend, I'm secure because the pads are in place holding it and giving structure to the top. So actually isko scratch se banana is one of the best decisions. It was risky, but now that the fit has come gorgeous, it's beautiful. Even with jeans, I can wear this. I can wear this skirt with like a popping pink bralette, and so many ways you can just style this newspaper piece, and I love how it turned out. It's one of my favorites. This fabric is also modal cotton, so it's super soft. The same fabric jo second wale quad set mein tha. Skirt maine knee ke niche rakhi hai because I wanted a longer fit, but not like full length, to give like a maxi skirt feel. Overall, I took 3.5 meters of this. It costed me 350 rupees and I paid 1500 for stitching. So total mein iske liye 2725 diya hai. Totally worth it, guys. Ye khali टॉप ही तुमको ज़ारा में 2000 का ऐसा कुछ मिलेगा. Wanted to end the best with the last one. ये वाले outfits बनाने के बाद मुझे काफी confidence आ गया कि I can make summer outfits and western outfits also for myself from scratch. This is one of my personal most successful outfit from scratches. I know आप लोग को heavy Indian कपड़े ज़्यादा अच्छे लगते हैं, but जो चीज़ मैं ज़्यादा पहन सकती हूँ, ज़्यादा use कर सकती हूँ,
इतनी डाइवर्सिटी मिल गई मुझे. दिस इज वन ऑफ द बेस्ट आई वुड से हॉलीडे शॉपिंग आई हैव डन. लेट मी नो इन द कॉमेंट्स आपके हिसाब से कौन सा आउटफिट आपको सबसे ज्यादा अच्छा लगा. फॉर मी तो ऑल ऑफ देम आर माई फेवरेट्स फॉर एब्सोल्यूटली डिफरेंट रीजंस. आई नो आई एम गोना गेट ब्यूटिफुल यूज आउट ऑफ एवरी सिंगल पीस एंड दिस वन हैज टू बी द मोस्ट सस्टेनेबल आउटफिट फ्रॉम स्क्रैच जो मैंने कभी भी की हो. एंड आई एम सो हैप्पी कि मैं अपने लिए वेस्टर्न आउटफिट्स बना पाई. सो एक्साइटेड टेक यू ऑल थ्रू स्पेन विथ मी. जस्ट शो योर स्पेन इन माई ट्रैवल विथ सारवे एंड ऑल द आउटफिट्स ऑल्सो एवरीथिंग. मतलब ये ट्रैवल विथ सार में आपको बहुत मजा आएगा. प्लस आपके दो फेवरेट लोग भी होने वाले मेरे साथ. सो यू विल लव इट इवन मोर. आई कांट वेट फॉर यू ऑल टू वॉच द व्लॉग्स. कांट वेट टू एक्सपीरियंस द एडवेंचर खुद भी क्योंकि अभी तक तो मैं गई नहीं हूँ ना. अभी तक मैं घर पे ही हूँ. तो वंस आई गो देयर आई होप यू ऑल आर एक्साइटेड फॉर ट्रैवल विथ सार जस्ट एज मच एज आई एम टू गो देयर. इफ यू लाइक दिस वीडियो डोंट फॉरगेट अ बिग थम्स अप. फॉर दिस ईयर सास फॉर शॉर्ट गोस टू सिद्रा शुरू. थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग एंड सपोर्टिंग माई चैनल. इफ यू वॉन्ट बी अ पार्ट ऑफ नेक्स्ट वीडियो सास फॉर शॉर्ट आउट यू नो व्हाट टू डू. हिट द सब्सक्राइब बटन बेल आइकॉन राइट नेक्स्ट टू इट एंड ऑल्सो लीव कमेंट डाउन बिलो सेइंग हैशटैग सारा स्क्वाड एंड जस्ट फॉर माय नेक्स्ट वीडियो सारा स्क्वाड शॉर्ट. आई विल सी यू गाइस इन अनदर वीडियो. बाय गाइस लव यू.